हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। और आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ हिटाची के दो बड़े प्रॉब्लम हिटाची की एसी में जो है, मेरे में जो है। तो एक प्रॉब्लम यह है कि हमारा जो हिटाची का एसी है वो बिल ज़्यादा ही ले रहा है, जिसकी मैंने कंप्लेन किया है। और दूसरी प्रॉब्लम ये है उसका आउटडोर बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है, उसका साउंड बहुत ज़्यादा है। तो इसके लिए मैंने कंप्लेन रजिस्टर कर दिया है हिटाची के वेबसाइट पे मैंने कंप्लेन कर दिया है। तो आज आ रहे हैं विजिट करने हुए देखने कि हिटाची के एसी में क्या प्रॉब्लम है। तो मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा कि हिटाची के एसी का रिपेयर कैसे करते हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूँ जो हमारा हिटाची का एसी है वह 8 घंटे में 11 यूनिट लेता है। 24 पे चलाने पे 8 घंटे में 11 यूनिट लेता है। तो मेरे हिसाब से ये कुछ ज़्यादा ही यूनिट ले रहा है, इलेक्ट्रिसिटी के मामले में ज़्यादा बिल ले रहा है। मतलब 8 घंटे रात को चलाने पे 11 यूनिट तक ये ले रहा है। तो उसकी मैंने कंप्लेन किया। दूसरी प्रॉब्लम ये आ रही है कि हमारा जो आउटडोर है हिटाची का, वो एसी को चालू करने पे उसकी साउंड बहुत ज़्यादा है। तो इसकी मैंने कंप्लेन किया। चलिए चलते हैं, आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा कि हिटाची के जो कंपनी से सर्विस होती है तो वे कैसी होएगी और क्या सलाह देंगे। तो चलिए दिखाता हूँ। तो गाइस देखिए, ये रात के टाइम की है वीडियो और ये देखिए कितना तेज़ आवाज़ कर रहा है। तो मैंने इसका कंप्लेन किया है। अब ये आएंगे ठीक करना। ये बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है इस समय। तो गाइस देखिए, हमने एसी चालू कर दिया और आ गए हैं हिटाची की तरफ से। ये हिटाची की तरफ से 2 बंदे आए हैं चेक करने एसी को। तो गाइस ये देखिए, अब ये इसे खोल के चेक करेंगे कि इसके अंदर जो आवाज़ है वह किस कारण होती है। तो देखिए खोल रहे हैं। ये आए हैं हिटाची की तरफ से हैं, हिटाची के तरफ से ये बंदे आए हैं। तो मेरे जो हिटाची का आउटडोर था उसमें काफ़ी आवाज़ हो रही थी, ये प्रॉब्लम आ रही है। इसके रिकॉर्डिंग ये चेक करेंगे। तो ये कह रहे हैं कि इसके अंदर 2-3 पेच नहीं है, जिसके कारण ये थोड़ी वाइब्रेशन हो रहा था और आवाज़ ज़्यादा कर रहा था। तो अब ये पेच टाइट कर रहे हैं, देखिए। और इसके अंदर 1-2 पेच जो इंस्टॉलेशन हुआ था तभी एसी वालों ने, मतलब अभी कुछ दिन पहले हमारा एसी लगा था तो उन्होंने 2-3 पेच ही नहीं लगाया। बताओ, इतनी बड़ी लापरवाही हिटाची की तरफ से, मतलब हिटाची के जो बंदे थे उनकी तरफ से हुआ था। तो अब ये इसमें पेच लगा रहे हैं, बढ़िया से सेट कर रहे हैं इसे। एक पेज मांग रहा है। दो मैं पकड़। तो देखिए, ये सामने का भी एक पेच नहीं लगाया था इधर। ये देखिए, मेन जो सामने होता है उसमें भी पेच नहीं लगा था। तो ये टाइट कर रहे हैं, पेच लगा रहे हैं। तो गाइस उन्होंने एसी ठीक कर दिया है। अब उसमें प्रॉब्लम तो कुछ नहीं थी, कह रहे थे कि ये इतना ही आवाज़ करता है और थोड़ा बहुत ज़्यादा आवाज़ की। तो उन्होंने चेक किया तो उसके अंदर 3 पेच नहीं थे। नहीं, लगभग दो पेच नहीं थे, 2 या 3। हाँ, 3 पेच नहीं थे। और
तो उन्होंने उसके अंदर 3 पेच लगाया। कह रहे थे कि ये पेच के कारण भी ज़्यादा आवाज़ हो रहा होगा, क्योंकि आपस में वे मतलब वाइब्रेशन होता है तो उससे आवाज़ साउंड ज़्यादा होता है। तो पेच टाइट कर दिया है। तो अब मैं AC चालू करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि कितना आवाज़ कर रहा है अब। तो गाइस AC चालू कर दिया है और चलिए अब आपको दिखाता हूँ कितना आवाज़ कर रहा है ये। तो लेके चलते हैं इसका आउटडोर के पास। तो गाइस जैसा कि इस वीडियो में मैंने आपको दिखाया, उन्होंने बिजली को चेक किया और उनका कहना ये था कि जो हमारा हिटाची का कंपनी का AC है वे 8 घंटे में 11 यूनिट ही लेता है। मतलब लगभग इतना यूनिट ही हिटाची का AC लेता है। तो उन्होंने कहा कि इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और उन्होंने आउटडोर का जो मेरा साउंड आ रहा था काफ़ी ज़्यादा, तो उन्होंने उसे चेक किया। चेक करने पे उधर पता चला कि 2-3 पेच नहीं थे उसमें। पेच मतलब अभी इंस्टॉलेशन हुआ था, मैं AC लगा था 15-20 दिन पहले, तो पता चला कि उसमें 2-3 पेच ही उन्होंने नहीं लगाया था। तो उन्होंने पेच लगाया और उनका कहना ये था कि ये जो साउंड है शुरू में मतलब AC जब स्टार्ट करते हैं तो स्टार्टिंग में साउंड लेता है काफ़ी ज़्यादा। कहते हैं कुछ देर के लिए, जैसे 5-10 मिनट वैसे ही मतलब काफ़ी तेज़ कंप्रेसर चलता है तो ये साउंड इतना ज़्यादा लेता है। तो कहते हैं 5-10 मिनट इतना साउंड लेगा, फिर धीरे धीरे ऑटोमेटिक कम हो जाएगा। और जो पहले ज़्यादा आवाज़ आ रही थी वे 3 पेच नहीं लगे थे, उसके कारण भी ज़्यादा आवाज़ आ रही थी। तो उन्होंने पेच लगाया, वे 3 पेच लगे नहीं थे तो उसका पेच लगाया। पेच लगाने के बाद वे ज़्यादा आवाज़ नहीं आएगी, उन्होंने कहा अब कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो बाकी इस वीडियो में मैंने यही सब आपको दिखाया। और मेरे पे एक LG का AC है। अगर कंपेयर करें हिटाची से तो LG का जो AC है हमारा बहुत कम यूनिट लेता है। वे 8 घंटे में 4 यूनिट लेता है। और ये हिटाची का जो AC है वह 8 घंटे में 11 यूनिट लेता है। और मैं अपने हिटाची की AC की बात करूँ तो ये 3 स्टार 1.5 टन का AC है जो 8 घंटे में 11 यूनिट लेता है। तो बाकी इस वीडियो में मैंने जो भी आपको दिखाया, ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ऐसे ही नए नए कंटेंट मैं और भी लाता रहूँगा। जब तक के लिए टाटा बाय बाय, मिलते हैं आपको अगली वीडियो में।